क्या नींद में खर्राटे आना नॉर्मल है? जी नहीं। नींद में खर्राटे आने का मतलब नींद में आपकी सांस या तो रुक रही है या कम हो रही है, जिसकी वजह से आपकी बॉडी में ऑक्सीजन की मात्रा कम हो रही है। इसी को हम ऑब्स्ट्रक्टिव स्लीप एपनिया कहते हैं। और दोस्तों, ये एक ऐसी चीज़ है जो आपकी बॉडी के हर सिस्टम को अफेक्ट करती है। सिर्फ इसकी वजह से ये आपकी नींद खराब ही नहीं करती, बल्कि इसका असर आपके दिमाग, आपकी बॉडी, सब चीज़ों पे होता है। ऑब्स्ट्रक्टिव स्लीप एपनिया की वजह से आपका किसी भी हार्ट डिजीज़, डायबिटीज़, हाइपरटेंशन, स्ट्रोक, इन सब बीमारियों का रिस्क आपकी बॉडी में बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है। इसके साथ ही इसकी वजह से लोगों को डिप्रेशन, एंग्जाइटी, क्लॉस्ट्रोफोबिया जैसी बीमारियां भी होती हैं।